Hello students, how are you all? So I hope all of you are doing well and completely safe at your homes. So students, I was explaining about the addition of fractions. So I got one comment that one student has not understood addition of unlike fractions. So I am explaining the questions from exercise 5B. Usme hum unlike fractions ko hi add kar rahe hain. To aap usko dekhiye aur aapko samajh mein aayega fir. So I am going to explain option number G, because we have completed till option number F, so we have to start from option number G. And I want everybody's attention, because if you are not going to focus, nahi samajh mein aayega aapko if you are missing any of the points. 1/2 + 5 / 1/2 + 3 ka koi bhi denominator nahi hai, so we have to consider 1 as the denominator of 3 by default. जब कोई डिनोमिनेटर ना दिया हो तो यू हैव टू कंसिडर 1 एज द डिनोमिनेटर. अगर कोई आगे साइन नहीं लगा है तो बाय डिफॉल्ट हम क्या कंसिडर करते हैं, पॉजिटिव मानते हैं उसको. सो द फर्स्ट थिंग इज टू डू इज कि अगर कोई फ्रैक्शन बीच में मिक्स दिया हुआ है तो कन्वर्ट द मिक्स फ्रैक्शन इंटू इम्प्रॉपर. कन्वर्ट द मिक्स फ्रैक्शन इंटू इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, दिस इज द फर्स्ट स्टेप. पहले आप ये करेंगे. सो 1/2 + 2 5s are 10, 10 + 1 11/2 + 3/1. So now as you all can see that two fractions are having same denominator, but this is having 1 as the denominator. So now to make it same, we have to take the LCM of the denominators. So jab aap 2 aur 1 ka LCM lenge to wo 2 hi aayega. So to make it 2, I am multiplying it by 2. Now the denominators are same. 2, 2, 2. 1 + 11 + 6/2. क्या हो जाएगा? 1 + 11 + 6/2. So 11 + 1 is 12 and 12 + 6 is 18/2. अब 18/2 को जब आप सॉल्व करते हैं तो 2 1s are 2 9s are. What will be the answer? The answer is 9. So this was very easy. Coming to option number H, option number I, that is very complicated. Agar aap logon ne dhyan se nahi dekha, if you are missing even 1 second, then you will not be able to understand then that. Okay, so option number H I am going to explain you. Option number H is 3/13 + 9 whole 5/18 + 2, and there is no denominator given with that, so by default I am going to consider 1 as the denominator, right students? So the first step will be, now who knows the first step, please reply in the comment section. Yes, the first step is to change this mixed fraction into improper fraction. So please tell me, 18 9s are 162. 162 + 5 = 167. So it will be 167/18, and this is 3/13, and this is 2/1. So as you all can see that 1 is 13, 1 is 18, and 1 is 1. All the denominators are different. All the fractions are unlike fractions. So the first step is to take the LCM of the denominators. Not first, second step. Now the second step is to take the LCM of the denominators. So jab aap denominators ka LCM lenge, 13 or 18, they do not have any other common factor apart from 1. तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा वही इसका क्या होगा, एलसीएम होगा. सो व्हेन यू आर गोइंग टू मल्टीप्लाई 18 बाय 13, आप मल्टीप्लाई करिए, 3 8s are 24 3 1s are 3 + 2 1 8s are 1 1s are. नाउ द आंसर इज 234. सो टू मेक इट 234, 13 को आप 18 से मल्टीप्लाई करेंगे, 18 को आप 13 से मल्टीप्लाई करेंगे, और आप 1 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे 234 बनाने के लिए, 234. 1 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 234. नाउ 13 मल्टीप्लाइड बाई 18 इज ऑल्सो 234,
18 मल्टीप्लाइड बाय 13 इज ऑल्सो 234, 1 मल्टीप्लाइड बाय 234 इज ऑल्सो 234. सो नाउ वी हैव गॉट द सेम डिनोमिनेटर. नाउ द नेक्स्ट स्टेप इज टू मल्टीप्लाई द न्यूमरेटर्स. सो 3 मल्टीप्लाइड बाय 18, न्यूमरेटर्स में जो अपने मल्टीप्लाई करने के लिए नंबर्स दिए उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 18 थ्रीजा कितना होता है आपका 54. 167 को जब आप 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे क्या आंसर आएगा? नॉट 3, 13 से करेंगे. 3 सेवन ज़ा 21, 3 सिक्स ज़ा 18, 20, 3 वन ज़ा 3, ना 1 सेवन ज़ा, 1 सिक्स ज़ा, 1 वन ज़ा. जब आप इसको प्रोसीड करेंगे द आंसर इज 2171. अब नाउ यू हैव टू मल्टीप्लाई 2 विथ 234. जब 2 को 234 से मल्टीप्लाई करेंगे व्हाट यू आर गोइंग टू गेट, लेट मी रब दिस. 2 4 ज़ा 8, 2 3 ज़ा 6, 2 2 ज़ा 4. नाउ एडिंग दिस दिस एंड दिस व्हाट यू आर गोइंग टू गेट, तीनों को जब आप ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा 2693/234. नाउ दिस आंसर इज ऑल्सो करेक्ट, राइट? ये अगर आप इतना तक कर रहे हैं देन ऑल्सो योर आंसर इज करेक्ट. बट इन द ऑप्शंस इफ यू आर गेटिंग दिस एज अ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एंड इन द ऑप्शन मिक्स फ्रैक्शंस आर ऑल्सो गिवन देन यू हैव टू कन्वर्ट दिस इन टू मिक्स फ्रैक्शन. क्योंकि अगर चारों ऑप्शन मिक्स फ्रैक्शन में दिए हुए हैं तो आपको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना पड़ेगा तभी आप सही आंसर पे टिक कर सकते हैं. तो आप इसको किस में कन्वर्ट करेंगे, मिक्स फ्रैक्शन में. फॉर दैट व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू परफॉर्म द डिवीजन. सिंस इट्स अ लॉन्ग नंबर, ह्यूज नंबर, तो बिना डिवीजन के तो यू आर नॉट गोइंग टू गेट इट ओरली. सो 234 को आप 2693 से डिवाइड करेंगे. 234 वन ज़ा 234, 234 वन ज़ा 234. नाउ 13 माइनस 4 इज़ 9, 4 माइनस 3 इज़ 1 एंड 3 माइनस 2 इज़ 1. सो वॉट विल बी द मिक्स फ्रैक्शन फॉर दिस, दिस 11 विल बी द न्यूमरेटर एंड दिस 119, नो नॉट न्यूमरेटर, सॉरी द रिमाइंडर इज द न्यूमरेटर. 119 इज द न्यूमरेटर, दिस क्वेश्चन इज द होल पार्ट एंड दिस इज द डिनोमिनेटर. क्लियर स्टूडेंट्स? सो द आंसर इज 11 होल 119 अपॉन 234. क्लियर? कमिंग टू द लास्ट ऑप्शन ऑफ दिस क्वेश्चन, दैट इज आई ऑप्शन. दिस इज ऑल्सो अ लॉन्ग एडिशन ऑफ फ्रैक्शंस हैविंग 3-3 फ्रैक्शंस एंड ऑल आर मिक्सड फ्रैक्शंस. सो आई एम राइटिंग द क्वेश्चन फॉर यू. फर्स्ट क्वेश्चन इज 15 7/48 प्लस 11 1/12 प्लस 7 5/24. सो हाउ विल वी प्रोसीड, आई हैव एक्सप्लेन्ड यू टू मेथड्स. द फर्स्ट मेथड वॉज दैट इफ ऑल द फ्रैक्शंस आर मिक्सड फ्रैक्शंस हम क्या करते थे, हम लोग पहले सबको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद वी विल टेक द एलसीएम ऑफ द डिनोमिनेटर्स, देन वी हैव टू ऐड देम. बट येस इन दिस क्वेश्चन ऑल द फ्रैक्शंस आर मिक्सड फ्रैक्शंस सो आई एम यूजिंग मेथड टू. मैं कौन सा मेथड यूज कर रही हूँ, मेथड टू. अगर आपको सारे फ्रैक्शन मिक्स मिल रहे हैं तो आप यू कैन यूज मेथड टू. सो एज पर मेथड टू हम लोग पहले होल पार्ट को सेपरेट करेंगे. 15 + 11 + 7, दिस वॉज होल फॉर दिस. इसका होल आपका 11 था, थर्ड फ्रैक्शन का होल आपका 7 था. वी हैव सेपरेटेड इट, नाउ वी विल सेपरेट दिस फ्रैक्शन पार्ट. 7/48 + 1/12 + 5/24. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, अब आप इतना ऐड कर लेंगे. व्हेन यू आर गोइंग टू ऐड 15, 11 एंड 7 आपका क्या आएगा यहाँ पे, 15 + 11 is 27 and 27 + 7 is 26 and 26 + 7 is 33. क्या होगा आपका 33. नाउ कमिंग टू दिस पार्ट, 12, 24 एंड 48, ऑल द नंबर्स कम्स इन द टेबल ऑफ 12. मैंने आपको बताया था इफ
if we are having all the numbers from the same table, that means 24 is also a multiple of 12, 48 is also a multiple of 12. In that case, क्या करेंगे आप, जो highest number होगा वही उसका LCM consider किया जाएगा. अगर आप तीनों का LCM लेते हैं तो 48 ही आएगा. इफ़ यू वॉन्ट यू कैन टेक द LCM also. सो 48 इज द LCM, सो देर इज़ नो नीड टू मल्टीप्लाई विद एनी नंबर. कमिंग टू दिस पार्ट, टू मेक इट 48, इसको किससे मल्टीप्लाई करना होगा, 4 से. नाउ टू मेक दिस 48, आई हैव टू मल्टीप्लाई इट बाई 2, क्योंकि 24 टू ज़ा 48 होता है. नाउ 7 प्लस 4 प्लस 10, बिकॉज 5 टू ज़ा 10, अपॉन 48, राइट. सो द नेक्स्ट स्टेप विल बी 33 प्लस 21 अपॉन 48. क्या होगा, 33 प्लस 21 अपॉन 48. नाउ हाउ कैन वी राइट दिस, जब आपका ऐसे आ जाएगा तो जो आपका आंसर होगा वो होगा, दैट विल बी 33 21 अपॉन 48. नाउ दिस इज द आंसर. आफ्टर सॉल्विंग दिस, जो होल पार्ट है और जो फ्रैक्शन पार्ट है आप उसको एक साथ लिख सकते हैं. नाउ एज यू ऑल कैन सी दैट 21 और 48 सिंप्लीफाई हो रहा है. वी कैन सिंप्लीफाई इट, वी कैन रिड्यूस इट टू द स्टैंडर्ड फॉर्म. तो हम इसको किस स्टैंडर्ड फॉर्म में रिड्यूस कर देते हैं. 3 7 जा 21, 3 1 जा 3, 3 6 जा 18. नाउ इट बिकेम 33 7 अपॉन 16. अगर आपको इस तरह से मिले मिक्स फ्रैक्शन जिसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर जो फ्रैक्शन पार्ट है उसे हम रिड्यूस कर सकते हैं, तो आप उसको रिड्यूस कर देंगे. क्लियर? सो आई होप इट इज़ क्लियर. ऑप्शन नंबर आई ऑल्सो यू हैव टू डू बोथ ऑल द थ्री ऑप्शंस इन द क्लास फॉर कॉपी. नाउ कमिंग टू सब्ट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शंस, हाउ डू वी सब्ट्रैक्ट द फ्रैक्शंस. सब्ट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शंस इज टोटली सेम एज वी डिड इन एडिशन. द ओनली डिफरेंस इज दैट ऑल द प्रोसीजर, ऑल द मेथड्स आर सेम. एक अंतर आपको मिलेगा, वो क्या होगा, आपको वहाँ ऐड करना था. हेयर यू हैव टू डू वॉट, यू हैव टू डू द सब्ट्रैक्शन, यू हैव टू परफॉर्म सब्ट्रैक्शन. फॉर एग्जाम्पल यू आर गेटिंग टू लाइक फ्रैक्शंस, फॉर एग्जाम्पल 7/9 माइनस 2/9, बिकॉज द डिनोमिनेटर इज सेम, दैट मीन्स बोथ आर लाइक फ्रैक्शंस. सो फॉर दैट वी विल रिटेन द सेम डिनोमिनेटर and subtract the numerators, so it will be 5/9. समझ में आया होगा शायद सभी को. Have you all understood? Please reply to me in the comment section with yes if you have understood. Now I am giving you one question as an example. You have to tell me the answer in the comment section. 8/5 minus 2/5. Please give me the answer of this question in the comment section. Pause the video and reply the comment and then please see the correct answer from the video. Yes, it is 8 minus 2/5, that is 6/5. Kya hoga aapka? 6/5. So this was about like fractions. Agar denominator same hota hai, to aap kaise subtract karenge? Now coming to unlike fractions. If we are having unlike fractions, how do we subtract? जैसे कि अगर मैं आपको क्वेश्चन दे दूं 2/7 एंड 3/5, सी द न्यूमरेटर इज ऑल्सो डिफरेंट, डिनोमिनेटर इज ऑल्सो डिफरेंट. हाउ विल वी सब्ट्रैक्ट ऑल दीज टू, कैसे सब्ट्रैक्ट करेंगे हम इसको. फॉर दैट व्हाट यू हैव टू डू, टेक द एलसीएम ऑफ द डिनोमिनेटर्स. तो 7 और 5 का एलसीएम क्या होगा, 35 होगा. तो 35 बनाने के लिए 7 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे, 5 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे. सो इट विल बी 10 माइनस एंड लिखा है. तो जब भी आप सब्ट्रैक्ट करते हैं हमेशा क्या होता है, बड़ा नंबर आपका पहले आएगा. क्या होगा आपका, बड़ा नंबर हमेशा पहले आएगा. तो 21/35 माइनस 10/35. It will be 21 minus 10 upon 35, right? क्या होगा आपका आंसर, आपका आंसर होगा 11/35. अभी एंड लिखा है तो आपने बड़े नंबर को पहले कर दिया, इसी तरीके से आपको करना है, right? Now taking some more examples,
to make you understand it well. So the next example is 7/8 - 5/8. How will be subtract? Sorry, not 8. यहाँ पे आपका denominator change कर देते हैं. यहाँ पे आप कर देते हैं हम 6. So the LCM of 8 and 6 is, पहले आप LCM लेंगे. 2 4s are 2 3s are 2 4s are 8 8 3s are 24. So the LCM of 8 and 6 is 24. तो इसको 24 बनाने के लिए 3 से मल्टीप्लाई किया. इसको 24 बनाने के लिए 4 से मल्टीप्लाई किया. सो 21 - 20/24. द आंसर विल बी 1/24. क्लियर स्टूडेंट्स? सो अगर आपके अलग अलग दिए हुए हैं डिनोमिनेटर्स, तो आप डिनोमिनेटर्स का एलसीएम लेंगे. यू विल मेक द डिनोमिनेटर सेम एंड यू विल सिंपली सब्ट्रैक्ट. अगर बीच में एंड दिया है आपका, तो जो आपका ग्रेटेस्ट नंबर होगा इट विल कम फर्स्ट. अगर एंड नहीं दिया है, जैसे इसमें माइनस किया था, तो 7/8 अपनी जगह पे रहेगा, 5/6 भी अपनी जगह पे रहेगा. यू आर नॉट गोइंग टू चेंज द पोजिशन ऑफ द फ्रैक्शंस. क्लियर? नाउ वन मोर पॉइंट अबाउट द सब्ट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शंस. हाउ डू वी सब्ट्रैक्ट द मिक्स्ड फ्रैक्शंस? जब मिक्स फ्रैक्शन की बात आएगी, द मेथड विल बी सेम. वही सेम चीज़ होगी जो आपने एडिशन में की थी. द ओनली डिफरेंस इज दैट यहाँ पे आपको क्या करना होगा, माइनस करना होगा. सो टेकिंग वन एग्जाम्पल फ्रॉम द बुक, 3 2/3 and 3 1/2. हाउ यू आर गोइंग टू सब्ट्रैक्ट दीज टू? बोथ आर मिक्स फ्रैक्शंस. सो द फर्स्ट स्टेप इज टू कन्वर्ट दिस इंटू इम्प्रॉपर फ्रैक्शन. इम्प्रॉपर में चेंज करिए, 3 3 ज़ 9 9 प्लस 2 तो 11/3. 2 3 ज़ 6 6 प्लस 1 7/2. नाउ वी हैव गॉट टू इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस. नाउ वॉट वी हैव टू डू, वी हैव टू टेक द एलसीएम ऑफ डिनोमिनेटर्स. 3 और 2 का एलसीएम क्या होगा? इन 3 और 2 के 1 के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है. सो इन दैट केस द प्रोडक्ट ऑफ द डिनोमिनेटर इज देयर एलसीएम. सो 3 2 ज़ 6 तो इसका एलसीएम आपका 6 होगा. सो इट विल बी 22 - 21/6 which is going to give you 1/6. So this was method number 1. Now explaining you about method number 2. Same hai, ekdam same hai, bas add ki jagah kya karna hai? Subtract. You have to subtract. To whole part ek sath kar diya, 3 plus, sorry, whole part aap ek sath kar denge, 3 - 3 aur yahan pe aapka ho jayega 2/3 + 1/2. तो 3 - 3 तो 0 हो गया आपका. नाउ 3 और 2 का जब आप एलसीएम लेंगे तो 6 आएगा. क्या आएगा? 6 आएगा. यहाँ सब्ट्रैक्शन का साइन रहेगा. 4 - 3/6 0 + 1/6. सो आंसर इज 1/6 जो हमारा पहले आया था, 1/6. क्लियर स्टूडेंट्स? नहीं समझ में आया है तो टुमारो, इन टुमारोज वीडियो आई विल बी सॉल्विंग द क्वेश्चन बेस्ड ऑन सब्ट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शन फ्रॉम द एक्सरसाइज 5B. तो आप समझ लीजिएगा उस वक्त, अगर अभी नहीं समझ में आया है. ओके, सो वेट फॉर द नेक्स्ट वीडियो. इफ यू हैव अंडरस्टूड देन दैट्स रियली ग्रेट. प्लीज लाइक द वीडियो. सो थैंक यू स्टूडेंट्स, हैव अ ग्रेट डे अहेड. Subscribe the channel and press the bell icon.